हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग इंस्टॉल करने जा रहे हैं एसएसडी। ये रही हमारी एसएसडी, ठीक है। और अपने इस पीसी में हम लोग इंस्टॉल करने जा रहे हैं। इस पीसी कौन सा पीसी है भाई? एचपी का 28062 सीरियल नंबर ये रहा। आज हम लोग इसी में इंस्टॉल करने जा रहे हैं। तो हम सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग कर लें। तो ये रहा हमारा हार्ड डिस्क 500 GB का। ये क्या है भाई? चिट्ठी। तो ये हमारी 500 GB का हार्ड डिस्क है। और हम इसी को इंस्टॉल करने जा रहे हैं अपने कंप्यूटर में। तो चलिए चलते हैं, इंस्टॉल करते हैं। ये हमारी साटा केबल और ये हमारी पावर केबल, और इसी में हम लोग लगाएंगे ये वाली साटा केबल, और ये हमारी पावर के लिए। इसको मैंने कर दिया यहाँ से साटा केबल में इंस्टॉल। कनेक्टर वगैरह सब कुछ कनेक्ट कर दिया मैंने। और अब हम करते हैं अपने पीसी को ऑन। इसको हम यहाँ फिट कर लेंगे किसी तरह से, या फिर केबल टाई केबल से, या नहीं तो फिर टेप से इसको हम यहाँ पे फिट कर लेंगे, ठीक है। ये भी 500 GB का है हमारा हार्ड डिस्क है। ये हमारा साटा है, सॉरी एसएसडी है भी 500 GB का ही है। साइज देख रहे हो क्या है भाई इसकी। बट इसकी प्राइस कितनी थी। अब हम इस एसएसडी में चलेंगे ओएस इंस्टॉल करने। और मेरे पास कोई पेन ड्राइव नहीं है, तो मैं इस डीवीडी राइटर, यूएसबी डीवीडी राइटर से करने जा रहा हूँ। इसको किया कनेक्ट, और यहाँ से किया इसको ठीक है। इसमें हमारे ऑलरेडी डीवीडी की ओएस है। और अब हमारे इस मॉनिटर पे शो होने लगा, यानी कि ओ भाई यार, इसको भी निकाल देखा मैंने, कीबोर्ड को भी। थैंक गॉड ऑटोमेटिक ले लिया। एक्चुअली क्या है ना कि ये हमारी बस ओनली ये हार्ड डिस्क यहाँ लगा हुआ है एसएसडी, और इसमें है हमारा ओएस, ठीक है। तो एंटर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर ऐसा केस आ जाए आपके पास वो पेन ड्राइव, एक ही बूट डिवाइस, एक ही हमारे पास बूटेबल पाथ हो, तो वहाँ पे हमें इस सिस्टम में हमें जो भी प्रेस करने को मांगता है, अगर वो प्रेस नहीं भी करते हैं तो हमारी फर्स्ट बूट से ही बूट हो जाती है। तो इस तरह से हमारा होने लगा ओएस बूट।
और इस SSD में जाएगा हमारा OS इंस्टॉल, ठीक है।